2023 का सबसे जबरदस्त मिड रेंज फोन जो 7th Gen 2 इस प्रोसेसर पे आया हुआ है। दिस इज Redmi Note 12 Turbo। माय गॉड, लवली, सीरियसली हैरी पॉटर। नीचे की तरफ सिम कार्ड ट्रे है एंड देन यू हैव माइक्रोफोन, यू हैव USB Type-C, स्पीकर ग्रिल है, 3.5mm जैक है, स्टीरियो स्पीकर्स है, मतलब ऊपर भी स्पीकर ग्रिल आता है। देन यू हैव नॉइस कैंसलिंग माइक्रोफोन एंड यू हैव दिस IR ब्लास्टर एज वेल। ऊपर की तरफ वॉल्यूम रॉकर है एंड देन यू हैव पावर ऑन ऑफ बटन। डुअल सिम कार्ड स्लॉट आता है इसमें। बात करूं 6.67 इंच का FHD प्लस एमोलेड डिस्प्ले आता है। प्राइस अभी मैं बता देता हूं दोस्तों, 1999 युआन अगर करूं। वैसे LPDDR5 रैम है, UFS 3.1 स्टोरेज टाइप है, 5000 mAh की बैटरी है, 67 वॉट चार्जिंग है। तो में COD मोबाइल आप 120 FPS पे खेल पाओगे। इवन PUBG न्यू स्टेट 90 FPS देता है। 64 मेगापिक्सल का OIS सेंसर आता है। प्राइमरी सेंसर जो है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर आता है। सेल्फी जो है दोस्तों 16 मेगापिक्सल का